स्क्रीन पर इस वक्त तस्वीर चल रही है। ये तस्वीर है सवाना की। दरअसल सवाना की उम्र तो 15 साल है, वो नाबालिग है, जिसकी वजह से हम आपको उसका पूरा चेहरा तो नहीं दिखा सकते, लेकिन सवाना की स्टोरी जब बताएंगे तो आपका दिल दहल उठेगा। आखिर सवाना के साथ 15 साल की उम्र में क्या होता है, जिसकी वजह से पूरे अमेरिका में इस न्यूज़ को लेकर चर्चा होने लगती है। दरअसल सवाना की पहले तो किडनैपिंग होती है, लेकिन किडनैपिंग के बाद उस लड़की के साथ कुछ ऐसा होता है जो मिस्ट्री बन जाता है, और इस मिस्ट्री को सुलझाने में पुलिस के भी पसीने छूट जाते हैं। लेकिन जब मिस्ट्री सुलझती है तो आखिर पुलिस ही कटघरे में आकर खड़ी हो जाती है। क्या था पूरा मामला, इस वीडियो में आपको बताते हैं। दरअसल आपको बता दें कि ये केस है 2 साल पहले, यानी सितंबर साल 2022 का ये केस है। अमेरिका के कैलिफोर्निया में एक परिवार रहता था। छोटा सा परिवार हंसी खुशी से अपने घर में रहता था, यानी कैलिफोर्निया के उस सिटी में वो रहते थे जहाँ पर एक एंथनी जॉन है और उनकी पत्नी है, और उसके साथ उनकी बेटी जो है सवाना उस घर में रहा करती थी। हालांकि ये परिवार वहाँ खुशी खुशी रहता था, लेकिन इसी दरमियान उस घर में कुछ ऐसा होता है जिसके बाद पुलिस वहाँ पहुँच जाती है। होता यूं है कि एंथनी जॉन जो है, उस घर के मालिक जो होते हैं, वो अपनी ही बीवी के साथ उनका कुछ झगड़ा होता है, और झगड़ा इस कदर बढ़ जाता है कि वो अपनी बीवी को मौत के घाट उतार देते हैं। उसके बाद उनकी जो घर में बेटी होती है, यानी सवाना की नज़र पड़ती है कि आखिर उसकी मम्मी के साथ ऐसा जघन्य अपराध किसने किया, जिसके बाद उसकी नज़र पड़ती है तो उसके पापा पर। एंथनी जॉन से वो सवाल करती है कि आखिर मम्मी के साथ ही ऐसा जघन्य अपराध किसने किया है, जिस पर उसका पिता जो होता है वो कोई जवाब नहीं देता, बावजूद इसके कि वो लगातार सवाल पूछती रहती है कि आखिर मम्मी के साथ क्या हुआ, मैं पुलिस को खबर करने जा रही हूँ। इस पर एंथनी जो होता है अपनी बेटी का मुंह दबा लेता है, चुप करा देता है कि तुम किसी को कुछ नहीं बोलोगी। इसके बाद उस घर में ही वो अपनी बेटी को कैद कर देता है और खुद भी उस लाश के साथ उसी घर में रहा करता था। इसी दरमियान उसे लगता है कि बेटी बार बार सवाल कर रही है, तो ऐसे में वो हो सकता है कि पुलिस को खबर कर दे। इसके बाद एंथनी जो होता है अपने घर से अपनी बेटी को लेकर निकल जाता है। वो उसके पास एक ट्रक होता है, जिसकी वजह से वो अपनी बेटी को ट्रक पे ले जाता है और एंथनी अपने घर यानी कैलिफोर्निया से निकल जाता है ट्रक पर सवार होकर। दूसरी ओर उस घर से, एंथनी के घर से 2 से 3 दिन बीतता है। इसके बाद उस घर से बदबू आने लगती है, जिसके बाद पड़ोसी पुलिस को सूचना देते हैं कि इस घर से गंदी बदबू आ रही है। सूचना मिलते ही पुलिस उस घर पर पहुंचती है तो देखती है एक महिला की सड़ी गली सी लाश उस घर में मिलती है, जिसके बाद फौरन पुलिस बॉडी को, जो महिला की बॉडी होती है, महिला की लाश होती है, उसे फौरन जांच के लिए भेज देती है और वहां से पूछताछ करने लगती है पड़ोसियों से कि आखिर इस घर में कौन रहता था, क्या था। इस पर पड़ोसी बोलते हैं कि इस घर में 3 लोग रहते थे, एंथनी अपनी बीवी के साथ और अपनी बेटी सवाना के साथ। लेकिन उस घर में जब पुलिस तफ्तीश करती है तो उस घर में सिवाय लाश के कोई भी बरामदगी नहीं होती। इसके बाद पुलिस फौरन जांच करने में जुट जाती है कि आखिर पिता और बेटी कहाँ हैं। पुलिस इनसे फ़ोन नंबर भी लेती है, फ़ोन खंगालती है, लेकिन उनका फ़ोन नहीं लगता, जिसके बाद पुलिस लगातार सर्विलांस के तहत उन पर निगरानी करने की कोशिश करती है और वीडियोस देखती है कहीं कहीं सीसीटीवी फुटेज में कि कहीं से भी ये पिता और बेटी कैप्चर हुए हो। इसी बीच पुलिस को टिप मिलती है कि ये दोनों एक ट्रक में सवार है और ये ट्रक से ही ये कहीं निकले हुए हैं, जिसके बाद फौरन पुलिस उस ट्रक का पीछा करने के लिए निकल पड़ती है। तकरीबन 55 किलोमीटर तक ये पीछा करते हैं, जो फोंटाना जगह है वहाँ पहुँच जाते हैं। पुलिस अब इस ट्रक के पीछे होती है और ट्रक आगे होता है, जिसमें एंथनी जॉन अपनी बेटी को कैद करके, यानी बेटी का ही किडनैप करके वो अपने साथ लेके जा रहे थे, जिसका पीछा पुलिस कर रही थी। अमेरिकी पुलिस लगातार उस ट्रक का पीछा कर रही थी। इसी दरमियान वो ट्रक लगभग 55 किलोमीटर आगे आता है और एक जगह सुनसान पड़ता है जहाँ पर रेगिस्तान होता है, और ये जगह लॉस एंजलिस के करीब होता है। यानी सुनसान जगह जैसे ही पुलिस को मिलता है, वैसे ही पूरी पुलिस की टीम वहां पहुंचती है। हेलीकॉप्टर से एक पुलिस अफसर पहुंचते हैं, इसके साथ ही पुलिस की टीम बाकायदा अपनी हथियार लेकर वहां पहुंचती है और इस किडनैप हुई लड़की को छुड़ाने की कोशिश करने लगती है। अनाउंसमेंट होता है, दोनों ओर से बातचीत होती है, लेकिन कोई भी फायदा नहीं होता, जिसके बाद दोनों ओर से गोलियां चलने लगती है। हालांकि पुलिस का यही मानना था कि ट्रक जिसमें एंथनी जॉन अपनी बेटी के साथ थे, वहां से फायरिंग पहले हुई, जिसके जवाब में पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की और इस दोनों में कुछ ऐसा हो जाता है जिसके बाद वो मिस्ट्री बन जाती है और पूरे अमेरिका में इस खबर की चर्चा होने लगती है। आखिर उस सुनसान जगह पर क्या हुआ था, पुलिस ने क्या कार्रवाई की थी, आपको बताते हैं। दरअसल होता यूं है कि जैसे ही वो ट्रक को पुलिस कैप्चर कर लेती है कि इस ट्रक में ही एंथनी जॉन अपनी बेटी के साथ है, जिस बेटी का उन्होंने खुद किडनैप किया है,
पुलिस उनको सरेंडर करने के लिए कहती है कि तुम निकल जाओ। हालांकि दोनों में डिस्टेंस बहुत होता है, ऊपर से हेलीकॉप्टर से भी निगरानी रखी जाती है कि ट्रक में से क्या कार्रवाई हो रही है और पुलिस यहाँ से क्या कार्रवाई कर रही है, यानी दोनों ओर की कार्रवाई को ऊपर से हेलीकॉप्टर से देखा जा रहा था, निगरानी किया जा रहा था। इसी दरमियान वहां से फायरिंग होती है, जिसके बाद पुलिस की भी जवाबी फायरिंग की जाती है, जब पुलिस की ओर से भी। और इसी दरमियान उस ट्रक से कोई एक नीचे उतरता है जो पुलिस की ओर आगे बढ़ने की कोशिश करता है। हालांकि नीचे मौजूद सारे पुलिस अफसर जो होते हैं, डिप्टी पुलिस भी वहां पे होती है, जो लगातार अनाउंस करती है और उस जो नीचे उतरा होता है उससे लगातार अनाउंस करके बुलाती है कि तुम इस साइड आ जाओ। ट्रक से नीचे उतरा शख्स एक दो कदम बढ़ाता ही है कि यहाँ से डिप्टी पुलिस फायरिंग कर देती है, उसे पता नहीं चलता कि सामने कौन है। हालांकि पीछे से कई आवाज़ें लगाई जा रही थी, ऊपर से भी आवाज़ें आ रही थी, लेकिन डिप्टी पुलिस जो वो होते हैं वो शूट कर देते हैं, जिसमें मौका वारदात पर ही ट्रक से नीचे उतरा शख्स भी वहीं ढेर हो जाता है। इस केस को लेकर लगातार जांच चल रही थी। मीडिया भी इस केस को काफ़ी तवज्जो दे रही थी, जिसमें लगातार पूछा जा रहा था कि आखिर पुलिस ने ऐसा क्या किया जिसमें किडनैप हुई बच्ची के साथ इस तरह के जघन्य अपराध को अंजाम दिया गया था। यानी जो किडनैप हुई बच्ची थी, इसी गोलीकांड में वो मार दी जाती है। नाबालिग बच्ची 15 साल की उम्र थी, जिसे पुलिस ने ये तक नहीं देखा और निहत्थे थी, जिसकी वजह से पुलिस ने अपनी गोलियों से उस लड़की को भून दिया। हालांकि पुलिस पर दबाव पड़ने लगा, मीडिया भी दबाव डालने लगी कि आखिर एक किडनैप हुई 15 साल की लड़की पर कैसे गोलीबारी की गई, क्योंकि उसके साथ उसके पिता भी मौजूद थे। भले ही पिता के पास गन हो सकता है, पिता ने गोलीबारी की हो, लेकिन जवाबी कार्रवाई में लड़की को कैसे गोली लगी ये जांच का विषय है। वहीं दूसरी ओर अगर पुलिस की बात करें तो पुलिस लगातार इस पर जवाब नहीं दे रही थी। वो यही कह रही थी कि पता नहीं कि पिता की गोली से लगा है उस लड़की को, लड़की की हत्या हुई है या पुलिस की गोली से लगी है। वहीं एक वीडियो जारी हुआ, लगभग 2 साल बाद एक वीडियो जारी हुआ जो कोर्ट में भी सबमिट किया गया, पुलिस को भी दिखाया गया और उस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि पुलिस के गन से ही गोली लगती है और वो 15 साल की लड़की वहीं मौका वारदात पर ढेर हो जाती है। इस वीडियो में साफ सुना जा सकता है कि हेलीकॉप्टर से जो ऑफिसर थे वो निगरानी रख रहे थे, वो भी उस दरमियान कहते हैं कि ओह नो, ये क्या हो गया। यानी उन्हें साफ साफ पता था कि पुलिस की गोली से उस लड़की का मर्डर हुआ है, जिसके बाद पुलिस अपनी छवि बचाने की वजह से ये पूरी चीज़ें छिपा रही थी। वहीं जब मीडिया दबाव डालती है, कई ऐसे खबरें छपती हैं, जिसके बाद ये खुलासा होता है कि उस लड़की का मर्डर जो हुआ था वो इस पुलिस के गोलियों से ही हुआ था। भले ही बचाव करने गई हो पुलिस, लेकिन पुलिस के ही गोली से उस लड़की की हत्या हुई थी, जिसके बाद पुलिस अपनी छवि बचाने की वजह से ये चीज़ें सामने नहीं ला रही थी। अगर बात करें अमेरिकी कई न्यूज़ एजेंसी हैं, चाहे AP हो चाहे द गार्डियन हो, इसमें भी ये बाकायदा खबर छपी है जिसमें कहा जा रहा है कि उस लड़की की हत्या पुलिस की गोलियों से हुई थी। और इतना ही नहीं, उस वीडियो में कई अफसर ऐसे सुनाई देते पड़ रहे थे कि वो लड़की है, यानी जो ट्रक से नीचे उतरी थी वो शख्स कोई और नहीं बल्कि लड़की थी। लेकिन फिर भी पुलिस यहाँ से गोली दागती है, जिसमें उस लड़की की मौत हो जाती है।